नमस्कार मित्रमैत्रिणींनो, माझं नाव प्रियांका देशपांडे. मी प्रोफाऊंड रायटर्स मराठीची एक कवी आहे. आज मी तुमच्यासमोर एक कविता सादर करणार आहे, जिचं नाव आहे कविता. ही जी आपण कवी असतो त्यांच्या मनातली ही एक कविता आहे, जी मी तुमच्या सगळ्यांसमोर सादर करते. आशा आहे तुम्हाला आवडेल. शब्द शब्द जुळता जुळता मग कविताही रचू लागते. शब्द शब्द जुळता जुळता मग कविताही रचू लागते. थोडे आपल्या थोडे इतरांच्या मनातली बोलून जाते. थोडे आपल्या थोडे इतरांच्या मनातली बोलून जाते. कधी कोणाचे प्रेम गीत बनते, कधी कोणाचे विरह संगीत. कधी निसर्गाच्या रूपात, कधी निसर्गाच्या रूपात ग्रीष्मामध्ये पाऊस आणते. कधी अलगद पाना फुलांवर डोलते. कधी राधा तर कधी मीरेचा अवतार, कधी कृष्ण तर कधी चंद्रेचा अवतार. कधी कोणाला शब्द वेडा शब्द सखा करते, कधी कोणाला शब्द वेडा शब्द सखा करते, तर कधी कोणाला करते निशब्द. कधी सांगते कोणाच्या आठवणी, कधी सांगते कोणाच्या आठवणी, तर कधी कोणाच्या वहीची पाने भरते. असेच जुळतात अनेक शब्द, असेच जुळतात अनेक शब्द. असेच लिहिले जाते स्वतःच्या मनातले गाणे. अशाच घडतात गाठी भेटी, अशीच मग रंगते महफिल. हळूहळू मग समजते, हळूहळू मग समजते नशा या महफिलीची. मग भान होते कधीतरी मध्येच शब्दांची ही महफिल अर्धवट सोडून जाण्याची. शब्दांची ही महफिल अर्धवट सोडून जाण्याची आणि कायमचा निरोप घेण्याची, आणि कायमचा निरोप घेण्याची. हेलो गाइस, मेरा नाम है साहिबप्रीत कौर. आज मैं आपके सामने अपनी कविता प्यार जैसे मजाक पेश करने जा रही हूँ. प्यार तेरा मेरे लिए भूल भुलैया हो गया, सनम सनम ना रहा, जाना हुआ अनजाना हो गया. मेरे प्रति तेरा बेकार पर तेरे प्रति मेरा प्यारा रवैया हो गया. तू था मेरा यार पर अब औरों का सैयां हो गया. सूरत तेरी थी प्यारी जिस पे हम भी फिदा हो गए, लेकिन तुम तो हमसे बिन वजह ही जुदा हो गए. बुलंदियों में था प्यार हमारा पल भर में चूर हो गया. जिस चेहरे पे मर बैठे तुझे उसका ही गुरूर और औरों का सुरूर हो गया. संभव असंभव और विश्वास धोखा हो गया. सुना है तेरा एक नारी के साथ है रोका हो गया. कयास मैंने क्या लगाया और क्या हो गया. ऐ सनम तू तो मेरे सारे अरमां ही धो गया. अज्ञार जो थे उनसे तुझे इश्क हो गया. सफ़ा तो मुझ पे हुआ, तू तो खुद बेवफा और दफा हो गया. उल्फत तेरी में ज़मीर ना भूलेंगे, कोई बात नहीं बेटा तेरा भी कच्चा चिट्ठा खोलेंगे. दोबारा ना हो पाई हमारी बात और मुलाकात, क्योंकि तब थे बजे 7 शाम के जब तेरी निकली थी बारात. आजकल का प्यार जैसे मजाक हो गया, पल भर में प्यार जैसे दुराकार हो गया. जाक मिल गया मुझे जज्बात जैसे बंधावालात हो गए. प्यार मत करना साहिब अच्छे अच्छे लोग बर्बाद हो गए. प्यार मत करना साहिब अच्छे अच्छे लोग बर्बाद हो गए. हेलो एवरीवन, आई एम सलोनी महंती फ्रॉम ओडिशा. तो मैं आप सबको आज जो पोएम सुनाने जा रही हूँ, आशा करती हूँ वो पोएम आप सबको पसंद आए. मेरे पोएम का शीर्षक है रिश्तों के कारोबार. रिश्तों के कारोबार में एक लड़की का वजूद खो जाता है.
रिश्तों के कारोबार में एक लड़की का वजूद खो जाता है। एक बाप अपनी बेटी के मुस्तकबिल को बचाने के लिए बेबस और लाचार हो जाता है। सिर्फ अपनी बेटी की तकदीर बदलने के लिए वो अपनी तस्वीर तबाह कराता है। सिर्फ अपनी बेटी की तकदीर बदलने के लिए वो अपनी तस्वीर तबाह कराता है। और उसे ये कौन समझाए कि रिश्तों में व्यापार नहीं होता है। पर वो भी क्या करे, इस जालिम दुनिया की नज़र में तो वो सिर्फ एक लड़की का बाप होता है। वो अपनी सारी खुशी गवा कर अपनी बेटी के नाम सारे सुख कर तो आता है। वो अपनी सारी खुशी गवा कर अपनी बेटी के नाम सारे सुख कर तो आता है। पर क्या उसे ये पता है कि इस बेमतलब के सौदे के हिसाब से वो अपनी बेटी को बेड़ियों में जकड़ कर चला आता है। और उसे तो पता ही नहीं होता उसके पीछे उसकी बेटी के साथ क्या क्या होता है। उसे तो ये पता ही नहीं होता उसके पीछे उसकी बेटी के साथ क्या क्या होता है। तो ये रिश्तों के कारोबार अब बंद करो यार। ये रिश्तों के कारोबार अब बंद करो यार। इसमें उलझकर कई परिवार आज भी रोते हैं ज़ार ज़ार। ये रिश्तों के कारोबार बंद करो यार। थैंक यू। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है चेतना मैगेल। आज आपके सामने एक कविता पेश करना चाहती हूँ। नब के बादल। धूप में थे किसान परेशान, ना दिखाई दिए काले बादल आसमान में। ना था बारिश का मौसम, सब सूख गए थे अनार। ना था पानी खेतों में, किसान धूप में काम करते अपना पसीना एक करके। दूर से एक पुकार सुनाई आई, नभ में ढम ढम ढूम ढूम आवाज़ें आई। आसमान में काले बादल छाए, मोर पपिया खुशी से नाचने लगे। मेंढक के जोर जोर से टर टर आवाज़ें करते, एक बूंद आसमान से गिरे, मिट्टी की खुशबू संग है लाए। किसान खुशी से सब किसानों को आवाज़ें देता जाए, नभ में काले बादल है चाहे। सब बच्चे खुशी से कीचड़ में छलांग लगाए, सब खेतों में हरियाली छाए। डोलने लगी पेड़ों के पत्ते, मानो खुशी से तालियां बजाए, नभ में काले बादल। नमस्कार दोस्तों, मैं आलोक पांडे महाराजगंज डिस्ट्रिक्ट यूपी से आप सभी के समक्ष एक प्यारी सी कविता प्रस्तुत करने जा रहा हूं, जिसका शीर्षक है टूटा दिल। तो अर्ज किया है, दिल की वकालत करते करते थक गया हूँ। दिल की वकालत करते करते थक गया हूँ। आशिकी में ज़रा सा मैं बहक गया हूँ। इस मीठे जहर से खुद को बर्बाद हर पल में कर कर, इस मीठे जहर से बर्बाद खुद को हर पल में कर कर, सुना है आसपास के लोगों में महक गया हूँ। टूट चुका हूँ अंदर ही अंदर तेरा दिल रखते रखते। टूट चुका हूँ अंदर ही अंदर तेरा दिल रखते रखते। सहम चुका हूँ आजकल आंखों के आंसू पोंछते पोंछते। अपने दिल की तड़प समझाऊँ तो कैसे समझाऊँ तुझे। अपने दिल की तड़पन समझाऊँ तो समझाऊँ कैसे तुझे। लगता है दिन महीने साल गुजर जाएंगे यही सोचते सोचते। मेरे आँखों के आंसू उन्हें छलावा लगता है। मेरे आँखों का आंसू उन्हें छलावा लगता है। मेरे दिल की तड़पन उन्हें दिखावा लगता है। अरे दूर हो जाएंगे हम आशिकी की दुनिया से हमेशा हमेशा के लिए। दूर हो जाएंगे आशिकी की दुनिया से हमेशा हमेशा के लिए। शायद कोई जहर सा अब उन्हें दिल लगाना लगता है। डूब चुका था बेपनाह मोहब्बत में कुछ इस कदर। डूब चुका था, गौर फरमाइएगा मेरी फेवरेट शायरी जो मैंने लिखी है अब तक में। डूब चुका था बेपनाह मोहब्बत में कुछ इस कदर। डूब चुका था बेपनाह मोहब्बत में कुछ इस कदर, मेरे साए तक को पता न चला। हंसते हंसते वो मेरी सांसें तक थाम गए और हमें पता तक न चला। पता चला तो सिर्फ इश्क की गहराइयों का, उनकी रूह की रुबाइयों का। आशिकी में खोया कुछ इस कदर था कि इश्क की रुसवाइयों का पता न चला। हेलो, इट्स मी कृष्णा चक्रवर्ती। चलिए सुनते हैं आज एक कहानी, वो काली रात।
वो काली रात मुझे आज भी याद है। सुनसान सी गली से लौट रही थी। बाज़ार से आते देरी हो गई थी मुझे। फ़ोन स्विच ऑफ हो गया था। खाली रास्ता और ये अंधेरा मुझे डरा रहा था। भीगे भीगे पत्तों की आवाज़ जो मेरे पैर रखने से हो रही थी मुझे सहमा दे रही थी। लग रहा था कोई पीछे है, मेरे पीछा कर रहा। जब हम चलते हैं तो पैरों के शब्द से खुद डर जाते हैं, माँ ने मुझे कहा था। पर पता होते हुए भी डर तो लगता है। हवा बहुत तेज़ थी, घर काफ़ी दूर था। कानों में कैसी अजीबोगरीब सी आवाज़ सुनाई दे रही थी। हालांकि तब कोई गाना नहीं चल रहा था, फिर भी ये सुनाई दे रहा था कि गुमनाम है कोई। ये सुनकर ही पीछे कोई बिल्ली मेरी म्याऊं कर रही थी। मैं घूम कर देखी, एक काली बिल्ली थी जो मुझे ही घूरे जा रही थी। तभी कंधे पे किसी ने मेरे हाथ रखा जो मुझे इतना डरा दिया था कि मैं चिल्ला भी ना पाई, क्योंकि मेरे आवाज़ डर के कारण दब गई थी। डर के अपने आंखें बंद कर दिए। तभी उसने कहा, ज़रा मुड़ के हमें देख तो लो, कहीं इस अंधेरे में खो ना जाओ। मैं आया हूँ, मेरे साथ तो आओ। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था वो क्या बोल रहा था। मैं डर से काँप रही थी। वो सामने आकर टॉर्च जलाया। उसने कहा, देख तो लो। मैं बूझी बूझी आंखों से उसे देखा तो वो तो अक्षु था मेरा, जिसने कहा, मम्मा वेट कर रही है। मैंने कहा, मेरे भाई डर मेरे भाई तुम हो, ऐसे कहकर मैंने उसे सीने से लगाया। उसने कहा, आप डर गई थी, डरपोक कही कि चलो मेरे साथ, अब मम्मा वेट कर रही है। मैंने कहा, चल मेरे भाई, कर हम दोनों साथ। हेलो, दिस इज़ नोअल लॉरेंस। आज एक कहानी सुनते हैं। एक जनाब अपनी होने वाली बेगम से मिलने जाते हैं। पता चलता है वो छत पर इंतज़ार कर रही है। ये छत पर जाते हैं और देखते हैं कि बीच में एक लैम्प स्टैंड पर मोमबत्ती रखा है और छत के दूसरी तरफ वो खड़ी है। वो पास जाकर उससे पूछता है कि क्या आज हमसे बात नहीं करेंगी आप? तो उनकी होने वाली बेगम कहती है कि नहीं जी, आप बड़े गंदे हो, मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी, आप जाओ। तो ये सुनकर उनको दुख पहुंचता है, तो वो सोचते हैं चला ही जाता हूँ। फिर जाने से पहले उन्होंने सोचा कि मोमबत्ती बुझा कर जाते हैं। तो जैसे ही उन्होंने मोमबत्ती बुझाया, उनकी होने वाली बेगम ने गाना शुरू कर दिया। तो अगले कुछ पंक्तियों में इसी बात का जिक्र है। फलक से चांद झुक कर देखा, फलक से चांद झुक कर देखा, मोमबत्ती को फूंक कर देखा, चांदनी में यूं खिल उठी वो, उसको गाते रुक कर देखा। थैंक यू। तकदीर के दस्तूर में लिख दिया तेरा नाम, बुलंद आसमान तक जा पहुंची तेरा शान। हाथों की लकीरों से क्या होता है, मेहनत से बना लेंगे अपना आन। दुनिया के पन्नों में बना लेंगे अपना स्थान, निगाहों से सीधा तीर पर जा पहुंची तेरा बान। जिंदगी के लिफाफे में लिख दिया दिल की पैगाम। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है फरहीन कड़ीवाला। मुझे लोग फेरी के नाम से भी जानते हैं। मेरा टाइटल है तुम्हारी नई माशूका से मेरा एक सवाल। तो चलिए शुरू करते हैं। उसने मुझ पे सीखा है प्यार करना, फिर तुझसे किया है। उसने मुझ पे सीखा है प्यार करना, फिर तुझसे किया है। मेरे जाने के बाद ही तेरा नंबर आया है। मुझे जान जान कहकर तुझे ज़िंदगी कहा है। मुझे जान जान कहकर तुझे ज़िंदगी कहा है। निकनेम उसने मुझको भी बड़ा प्यारा दिया है। मत इतरा खुद पर इतना कि वो सिर्फ तेरा है। मत इतरा इतना खुद पर कि वो सिर्फ तेरा है। कोई पूछ जाके उससे फेरी कहा है। कुछ नहीं कहेगा वो, याद रखना। कुछ नहीं कहेगा वो, याद रखना। उसकी दिल की धड़कन दिल से सुन लेना। भले वो कह दे कि नफ़रत करता है मुझसे, भले वो कह दे कि नफ़रत करता है मुझसे, पर आज भी वो कहीं ना कहीं के प्यार करता है मुझसे। शुक्रिया। हाय गाइस, मेरा नाम ऋषिकेश पवार है और मैं कोल्हापुर महाराष्ट्र का रहने वाला हूँ। तो आज आप सभी के लिए पेश है मेरी एक कविता जिसका नाम है स्वयं की पहचान।
आफताब की रोशनी हूँ मैं, शहर की मैं शाम हूँ, चीर के रख दे अंधेरे को उस पहर का मैं नाम हूँ। आरती की लो नहीं दहकती मैं मशाल हूँ, हिला के रख दे नींव सबके ऐसा मैं भूचाल हूँ। तेज तलवार की धार हूँ मैं, सब पर भारी कवार हूँ, महज थोड़ा नहीं बेशुमार हूँ मैं, जल परवाह निहार हूँ मैं, लहरों पे सवार हूँ मैं, दरियाओं के पार हूँ। दरिया में उठा बवंडर हूँ मैं, ले डूबे तलखियों को वो सैलाब हूँ, कल की कुर्बानियों का आज मैं इनकलाब हूँ। पर्वत सा धीट हूँ मैं, ब्रह्मांड सा अनंत हूँ, सागर से भी गहरा हूँ मैं, आकाश सा विराट हूँ। एक गहरा राज हूँ मैं, किसी की मैं आवाज़ हूँ, किसी का ख्वाब हूँ तो किसी का मैं नाज हूँ। श्री राम का तीर हूँ मैं, प्यासे का मैं नीर हूँ, किसी का हूँ काल मैं, किसी की मैं तकदीर हूँ। बहरे के कान हूँ मैं, गूंगे की मैं बात हूँ, किसी के हूँ पैर मैं, किसी के मैं हाथ हूँ। उठा था अकेला पर चला मैं सबके साथ हूँ, हर झूठ का सच हूँ मैं, मिटा ना सके कोई वो वजूद हूँ, सबसे अभिन्न मैं पर हर सांस में मौजूद हूँ। खुदा की इनायत हूँ मैं, ठहरा सा झील हूँ, सबसे थोड़ा हूँ जुदा मगर हर किसी में तब्दील हूँ। समंदर की लहर हूँ तो शिव का मैं कहर हूँ, काल की नई शहर हूँ, नीलकंठ का मैं जहर हूँ। किसी का मैं आज तो किसी का कल हूँ मैं, मेरी सारी पहेलियों का महज एक ही हल हूँ मैं। तानों के शोर में भी सच कहूँ इतना जाहिल हूँ मैं, अब अपनी कश्ती का खुद ही तो साहिल हूँ मैं। बेखुदी में बहती हवा हूँ मैं, नजर ना आए ऐसा धुआं हूँ मैं, वो अगर एक है तो सवा हूँ मैं। ना कटे कभी ऐसी डोर हूँ, चूमे आसमां वो पतंग मैं, खामोशियों से उठा शोर हूँ, खुदा की सोहबत का रंग मैं। शिवा की तीसरी आँख हूँ, जल उठा हुआ ऐसा कर दूँ बामुश्किलों को खाक मैं। झुक झुक कर भी खड़ा हूँ अब इतना बेपाक मैं, अब तो उनका ये रोका बस एक ही खौफ मैं। माँ की अपनी जान हूँ मैं, अपने बाप का ईमान हूँ, कुदरत ने नवाजा है मुझको उस रब का मैं फरमान हूँ। उसके नाम में लीन हूँ, खुदा की हसरतों का मैं इंतजाम हूँ। आज का हूँ शून्य तो कल का मैं तमाम हूँ, कल का मैं तमाम हूँ। लड़कों की दास्तान। बचपन हमारी खेलने कूदने में बीत जाती है, जवानी किसी को पटाने में बीत जाती है, पटाने के चक्कर में हम खुद को भूल जाते हैं। पट गई तो माँ बाप नहीं मानते, माँ बाप मान गए तो रिश्तेदार नहीं मानते, रिश्तेदार मान गए तो समाज नहीं मानती, समाज मान गई तो जाति नहीं मानती, जाति मान गई तो धर्म नहीं मानता। इस तरह एक लड़के का दिल टूट जाता है। और यकीन मानिए, जितना दर्द एक लड़की को दिल टूटने पर होता है, उससे कई गुना ज़्यादा दर्द एक लड़के को होता है। एक लड़का जब अपनी कामयाबी के रास्ते पर चलता है तो ना चाहकर भी वो 1000 कांटों को पार करता है। कामयाब होने पर परिवार आ जाता है, बीवी बच्चे को संभालना पड़ता है, बीवी बच्चे को संभालते संभालते बुढ़ापा आ जाते हैं और खुशियों का गला घोटना पड़ता है और बुढ़ापे आते आते मर जाते हैं। इस तरह एक लड़के के जीवन में चैन कहाँ, सुख कहाँ, 2 पल की खुशियाँ